अरे भैया मेरे बेरेट। वो तो पुष्पा लेकर भाग गया। तुम्हारा पैंट है। मैं नहीं जानती, मुझे मेरा नहीं तुम्हारा बेरेट नहीं है। मैंने तो दे दिया। ये गंदा भैया मेरे पास और पैसा नहीं है। अच्छा, और तुम्हारे पास पैसा नहीं है? ये देखो ना ये। 2 ब्रेड दो मेरे तरफ से उसे। ठीक है भैया, दे रहा हूँ। गाना गाओ। अंकल मुझे भिखारी समझा, मैं तुम्हारा बेस्ट नहीं लूंगा। भलाई का तो जमाना ही नहीं रहा।